दांतों का पीसना या ब्रक्सिज्म ये एक बच्चों में आम है, ये बड़ों की एज में भी होता है। आम तौर पे देखा गया है कि गले की इन्फेक्शन, नोज़ की एलर्जी, गले की एलर्जी या दांतों के मसाइल में ये बहुत आम है। छोटे बच्चे के पेट में कीड़े हैं तो उससे भी ये अमल हो सकता है। अगर बच्चा मुश्किल ब्रक्सिज्म कर रहा है, उससे दांतों को बहुत सारे नुकसान पहुंच सकता है। दांतों की कटिंग एज ख़राब हो जाती है, उसकी बाइटिंग ख़राब हो जाती है। तो अगर ये चीज़ परसिस्ट कर रही है तो फ़ौरी तौर पर नाक की एलर्जी, गले की एलर्जी, दांतों के मसाइल, इनको फ़ौरी तौर पे हल किया जाए। बच्चे को डीवर्म किया जाए, सिंपल डाइट दी जाए, बच्चे को कॉन्स्टिपेशन ना होने दी जाए। अगर फिर भी नहीं ठीक हो रहा तो फिर बेहतर होगा कि बच्चे को अपने मुआलिज को चेक करें। ये छोटा सा मसला है जिसको आम तौर पे रूट काज ख़त्म करके कंट्रोल किया जा सकता है।